स्कूली बच्चे ने वो कर दिखाया जो बड़े बड़े सोचते रह जाते हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के पांडुरना गांव के एलबीएस सरकारी स्कूल में 8वीं कक्षा में पढ़ने वाले दर्शन ने साइकिल से चलने वाली वॉशिंग मशीन बनाई है। इसे आप इको फ्रेंडली वॉशिंग मशीन भी कह सकते हैं। अब इस मशीन को अपनाकर एक्सरसाइज के साथ साथ कपड़े भी धोए जा सकते हैं। आइए दर्शन से ही सुनते हैं उनकी इस खास वॉशिंग मशीन के बारे में। हाय दोस्तों, मेरा नाम दर्शन कुल्ले, मैं पांडुरना मध्य प्रदेश का रहने वाला हूँ। मैं 8वीं कक्षा में पढ़ता हूँ। मैंने ये वॉशिंग मशीन बनाई है जो बिना बिजली से चलती है। देखिए, जब अपन इसमें कपड़े डालते हैं तो कपड़े कैसे धुलते हैं। गंदा पानी नीचे से निकालेंगे वॉल से, यहाँ से। ये पानी से अपन घर भी साफ कर सकते हैं। अमरउजाला.com। भाई क्या बताऊं, अगर सामने से गुजर जाए ना तो तबीयत हरी हो जाए। अरे फोन में ही ताड़ती रहोगी या हमारी तरफ भी देखोगी? भाई कल का अखबार पढ़ा था क्या? नहीं तो भाई कल इसी रास्ते पे गुजरती हुई अबला के साथ कुछ लड़कों ने बहुत बुरा किया। वो खबर तो मैंने भी पढ़ी है, लेकिन उसके ठीक बाद ये भी छपा था कि पुलिस ने उन बेशरम लड़कों को थाने में ले जाके बहुत बुरा किया। क्यों, पूरी खबर नहीं पढ़ते क्या? डर के सामने सर मत झुकाओ, दुनिया को उसका पूरा सच दिखाओ। अमर उजाला, जोश सच का।